हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं दिखाऊंगी अपने कैंप का व्यू। तो ये है हमारे क्वार्टर और हम लोग जा रहे हैं बच्चों का कुछ सामान लेने, स्टेशनरी का। तो चलिए दोस्तों, अभी तो हो गया शाम का टाइम, तो मैं दिखाती हूँ हमारे कैंप का कैसे है व्यू।
तो दोस्तों आज मैंने डाला है ये नाइट का व्यू, तो किसी दिन मैं डे का व्यू भी डालूँगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।